तो आज पहले ही एक बहुत पुरानी रचना आपसे शेयर कर रहा हूँ। और एक तरह से एक टाइम जब मैंने ये लिखी थी तो मुझे लगा कि इसके बाद शायद मैं और कभी कोई कविता लिख ही नहीं पाऊँगा, क्योंकि ऐसा लगता है कि इसमें सारे एक्सपीरियंसेस को समराइज़ कर देने के बाद मैं बस बंद करने वाला था। और इसके बाद काफ़ी कम से कम 20 साल तक शायद मैंने कोई और कविता उसके बाद नहीं लिखी। हिस्ट्री के हिसाब से देखा जाए तो ये कविता मैंने सिंगापुर एयरपोर्ट पर बैठकर लिखी थी। कविता का शीर्षक है सुनो मीत। सुनो मीत, अक्सर मैं तुमसे बतराता हूँ बैठ अकेले। सुनो मीत, अक्सर मैं तुमसे बतराता हूँ बैठ अकेले। कभी कभी खुशियों की बातें, अक्सर जब गम के हों मेले। सुनो मीत, अक्सर मैं तुमसे बतराता हूँ बैठ अकेले। भरी पोटली यादों की ले, वीराना जब गांठें खोले। भरी पोटली यादों की ले, वीराना जब गांठें खोले। इधर अजनबी उधर अजनबी, बोल पराए अपने बोलें। सुनो मीत, अक्सर मैं तुमसे बतराता हूँ बैठ अकेले। वन उपवन की बातें भी हैं मेरे शब्दों में। वन उपवन की बातें भी हैं, भरी चांदनी रातें भी हैं। मधुर मिलन की घड़ियां भी हैं, वह भी जब लुक छिप हम खेले। सुनो मीत, अक्सर मैं तुमसे बतराता हूँ बैठ अकेले। मीत इस कविता में एक्चुअली मैं अपने आप से कह रहा हूँ कि मैं अपने आप से बैठ के अकेले में बतराता हूँ। अनुरोध विरोध की कुछ गाथाएं, आंखों में उभरी आशाएं। अनुरोध विरोध की कुछ गाथाएं, आंखों में उभरी आशाएं। कली पुष्प का जिक्र कभी है, कभी घटा के गेसु फैले। सुनो मीत, अक्सर मैं तुमसे बतराता हूँ बैठ अकेले। बातों ही में कटती रातें, बातों ही में दिन कट जाते। निशाने जाने कब आ घेरा, कब उषा बाहों में ले ले। सुनो मीत, अक्सर मैं तुमसे बतराता हूँ बैठ अकेले। उड़ा कटा जाता है जीवन, उड़ा कटा जाता है जीवन, साथ सफ़र में कभी अकेले। सुनो मीत, अक्सर मैं तुमसे बतराता हूँ बैठ अकेले। कभी कभी खुशियों की बातें, अक्सर जब गम के हों मेले। सुनो मीत, अक्सर मैं तुमसे बतराता हूँ बैठ अकेले। धन्यवाद। अच्छा लगे तो बताना।